ଚେସ୍ଟା ଗୋଟେ ଏମିତିଆ ଗେମ୍, ତମେ 50ଟା ଭଲ ମୁଭ୍ ଖେଳିଲେ ବି 51st ମୁଭ୍ଟା ଯଦି ଖରାପ ହବ ତ ଗେମ୍ଟା ପୁରା ପାଲଟିଯିବ। ଆନାଟୋଲି କାର୍ପୋଭ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଚେସ୍ ଇଜ୍ ଆର୍ଟ, ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ସ୍ପୋର୍ଟସ୍। ଇଣ୍ଡିଆରେ, ୱାର୍ଲଡରେ ସବୁଆଡ଼େ କମ୍ପିଟିସନ୍ ରହିଛି, ଆମକୁ ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ହବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। नमस्कार, स्पोर्ट्स टॉक विथ संबित कार्यक्रम को आपन को स्वागत। मोर आज अतिथि होउछंती पद्मिनी राउत, इंटरनेशनल मास्टर चेस रे एवं निकट रे बड़ सफलता हासिल करी आछंती। पद्मिनी, आपन को स्वागत करछि कार्यक्रम को। आपन पे खुशी रा समय, नेशनल ले आपन पुनी थरे बहु वर्ष परे पुनी थरे चैंपियन हेछंती एवं ता सहित एक स्पेशल जो एकेडमी ओडिसा रे आरंभ होला तार मध्ये उद्घाटक हिसाब रे आपन शामिल थिले से कार्यक्रम रे। मु कहबि जे जेमती कहा जे क्रिकेट रे जे लय पाइबार कथा, फॉर्म पाइबार कथा कहा जाय जे जत्ते बड़ खेळाळी तो जे फॉर्म पाउथुबो, रन पाउथुबो, विकेट पाउथुबो कहा जाय जे बढ़िया समय रे अछि। जदि मु कहबि जे अहमदाबाद रे चैंपियन हबा नेशनल महिला चेस प्रतियोगिता रे, पद्मिनी फॉर्म रे अछंती, लय रे अछंती? एबे मु सब बेले चेष्टा करूछि फॉर्म रे रहबा पई, किंतु चेस टा ओडे एमतिया गेम। ତମେ 50ଟା ଭଲ ମୁଭ୍ ଖେଳିଲେ ବି 51st ମୁଭ୍ଟା ଯଦି ଖରାପ ହବ ତ ଗେମ୍ଟା ପୁରା ପାଲଟିଯିବ। କିନ୍ତୁ ଯେମିତି ବାକି ସ୍ପୋର୍ଟସ୍ରେ ଗୋଟେ ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ୍ ବିଲ୍ଡ କଲେ ସେଇଟା ଗୋଟେ ମିଷ୍ଟେକ୍ରେ ଯିବନି, କିନ୍ତୁ ଚେସ୍ରେ ଭଲ ଖେଳିବ, ପୁରା ପ୍ରଥମରୁ ଏଣ୍ଡ ଯାଙ୍କେ ଖେଳିବ, ସବୁ ରାଉଣ୍ଡ ଭଲ ଖେଳିବ, ସବୁ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ସେଇଟା ସବୁବେଳେ ରଖିବା, ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବା ଇଜି ନଥାଏ। ମୋର କାଫି ଟଫ୍ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟସ୍ ଥିଲା ଏବେ ଯେଉଁ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଚାମ୍ପିୟନ୍ ହେଲି ତା ପୂର୍ବରୁ, ଆଉ ଇଭେନ୍ ଏ ନ୍ୟାସନାଲରେ ବି ମୋର ଗୋଟେ ଅର୍ଲି ରାଉଣ୍ଡସ୍ରେ ଲସ୍ ହେଇଥିଲା, ବଟ୍ ମୋର ଭଲ କମ୍ବ୍ୟାକ୍ ଥିଲା ଆଉ ଲାଷ୍ଟକୁ 6/7 ସ୍କୋର୍ କଲି ଆଉ ଚାମ୍ପିୟନ୍ ହେଲି। ତ ମୋ ପାଇଁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ପଜିଟିଭ୍ ରେଜଲ୍ଟ, ଆଉ ମୋତେ ବି ନିଜକୁ ମୋଟିଭେସନ୍ ଆଉ କନ୍ଫିଡେନ୍ସ ଦେଉଛି ଯେ ମୁଁ ଯେମିତି ପରିଶ୍ରମ କରୁଛି ସେଇଟା କରୁଥିଲେ ଆଗକୁ ଯାହା ବି ମୋର ଗୋଲ୍ସ ଏକା ଅଛି ସେଇଟା ଯେମିତି ଆଚିଭ୍ କରିପାରିବି। ଯେଉଁମାନେ ଆପଣମାନେ ପଦ୍ମିନୀଙ୍କୁ ପାଖରୁ ଜାଣିଛନ୍ତି, ନିହାତି ଭାବେ ଜାଣିଥିବେ ଏଇଟା ତାଙ୍କର ପଞ୍ଚମ, ପଦ୍ମିନୀ ଇଏ ଫିଫ୍ଥ ଟାଇଟଲ ଆପଣଙ୍କର, ଏବଂ ଲଗାତାର ଚାରିଥର ଆପଣ ମଧ୍ୟ ଚମ୍ପିୟନ ହେଇଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଗ୍ୟାପ୍ ଆପଣ ଥିଲା ନ୍ୟାସନାଲରେ, କ'ଣ ଅସୁବିଧା ହେଉଥିଲା, କାହିଁକି ଏତେ ଗ୍ୟାପ୍? ଯଦି ଚତୁର୍ଥ ଟାଇଟଲରୁ ଏବଂ 2023ରେ ପଞ୍ଚମ ଟାଇଟଲ ଆସିବା ଭିତରେ ଏକ ବଡ଼ ଲମ୍ବା ଗ୍ୟାପ୍ ଥିଲା, କ'ଣ ଅସୁବିଧା ହେଉଥିଲା? 2014ରେ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ନ୍ୟାସନାଲ ଚାମ୍ପିୟନ ହେଲି ସେତେବେଳେ ମୁଁ ସିନିୟର କ୍ୟାଟେଗୋରିରେ କିଛି ଜିତି ନଥିଲି, ଆଉ ମୋ ପାଇଁ ଏଇଟା ମାନେ ମୁଁ ଏକ୍ସପେକ୍ଟ ବି ମାନେ ମୁଁ ଚାହୁଁଥିଲି, ସବୁବେଳେ ତ ଆମର ଲକ୍ଷ୍ୟ ରହିଛି ଯେ ସବୁ ମେନ୍ ଯାହା ବି ଆମର ଗୋଲ୍ସ ଅଛି ସେଇଟା ଆଚିଭ୍ କରିବ। କିନ୍ତୁ ସେଇ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟରେ ମୁଁ ଏଇଟା ଜଷ୍ଟ ୱାର୍ଲଡ ଜୁନିୟର ପରେ ଥିଲା, ଆଉ ମୋର ୱାର୍ଲଡ ଜୁନିୟର ମୁଁ ଫୋର୍ଥ ଆସିଲି। ୱାର୍ଲଡ ଜୁନିୟରଟା ମୋ ପାଇଁ ମେନ୍ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ଥିଲା ଯେଉଁଥିରେ ମୁଁ ଚାମ୍ପିୟନ ହେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲି, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଫୋର୍ଥ ଆସିଲି। ତାପରେ ଜଷ୍ଟ 5-6 ଡେଜ୍ ପରେ ସେ ନ୍ୟାସନାଲଟା ଥିଲା, ତ ସମ୍ଭବ ମୁଁ ବହୁତ ଅପସେଟ୍ ଥିଲି, ଆଉ ମୁଁ କହିଲି ହଉ ଠିକ୍ ଅଛି ଯାହା ବି ହବ ନ୍ୟାସନାଲରେ ଦେଖିବା। କାରଣ ବେଳେବେଳେ ଯେଉଁ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟରେ ଆମେ ଚାହୁଁଛେ ଏଇ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟରେ ଭଲ କରିବି, ବହୁତ ପ୍ରେସର ବି ଥାଏ, ତ ମୁଁ ନ୍ୟାସନାଲକୁ ଭାବିଲି ଯେ ଠିକ୍ ଅଛି ଦେଖିବା କ'ଣ ହେଉଛି। ତ ସେଇଥର ଜିତିଲି, ତାପରେ 15, 16, 17 ବି ଜିତିଲି। ଆଇ ଥିଙ୍କ 17 ଆଡ଼କୁ ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି ଯେ ଜିତୁ ଯାଉଛି ନ୍ୟାସନାଲ୍ସ, ତ ମୁଁ ତାପରେ ଭାବିଲି ଯେ ମୁଁ ଏସିଆନ ହେକାରେ ଫୋକସ୍ କରିବି। ତ 2018ରେ ମୁଁ ନ୍ୟାସନାଲ ଖେଳିନଥିଲି ଆଉ ଏସିଆନ ଚାମ୍ପିୟନ ହେଇଥିଲି। 2019ରେ ବି ମୋର ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ କରିନଥିଲି, ମୋର ମନେ ନାହିଁ କେଉଁ ରିଜନ୍ ପାଇଁ। ଆଉ 2020ରେ ଅଲରେଡ଼ି ପ୍ୟାଣ୍ଡାମିକ୍ ଯୋଗୁଁ ନ୍ୟାସନାଲଟା ଆମର ଅନଲାଇନ୍ ହେଇଥିଲା। 2021ରେ ମୁଁ ଖେଳିଥିଲି, ଆମର ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ହେଇଥିଲା, ବଟ୍ ମୁଁ 7th ଆସିଥିଲି, ଆଉ ସେଇଠି ଯିଏ ଚାମ୍ପିୟନ ହେଇଥିଲେ ମୋର ଏବେ ସିଏ 2 ବର୍ଷ ଚାମ୍ପିୟନ ହେଲେ। ଆଉ ଲାଷ୍ଟ ଇୟର୍ ୱାର୍ଲଡ ଆଉ ଗୋଟେ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ସହିତ କ୍ଲାସ୍ କଲା ୱାର୍ଲଡ ରାପିଡ୍ ବ୍ଲିଥ୍ ସହିତ, ତ ଏଇଥରକ କିନ୍ତୁ ମୋର ତାଙ୍କ ସହିତ ଲାଷ୍ଟ ରାଉଣ୍ଡ ପଡ଼ିଥିଲା, ଯିଏ ଲାଷ୍ଟ 2 ବର୍ଷର ଚାମ୍ପିୟନ ଥିଲେ ଆଉ ମୋର ମୋର ଗେମ୍ ୱିନ୍ ରହିଥିଲା। ତ ଆଇ ଥିଙ୍କ କେତେ ଗୋଟେ ପର୍ସନାଲ ଡିସିସନ୍ ପାଇଁ ମୁଁ ଭାବିଲି ଯେ ବାକି ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟସରେ ଫୋକସ୍ କରିବି, ଆଉ କେତେଥର ମୁଁ ଖେଳିପାରିଲିନି ଆଉ ଥରେ ମୁଁ ଖେଳିଲି। ଆଇ ଥିଙ୍କ ଅନଲାଇନ୍ ଯେତେବେଳେ ହେଇଥିଲା ସେଇଟା ମୋର ରାପିଡ଼ ଫର୍ମାଟ୍ରେ ହେଇଥିଲା, ବଟ୍ କ୍ଲାସିକାଲରେ 21 ନ୍ୟାସନାଲଟା ମୁଁ ଖେଳିଥିଲି, ବଟ୍ 7th ଆସିଥିଲି। ତ ଇଜି ମାନେ କିଛି ନାହିଁ, ଡିଫିକଲ୍ଟ ରହିଛି, ଆଉ ବେଳେବେଳେ ସର୍କମଷ୍ଟାନ୍ସେସ୍ ଯୋଗୁଁ ଅନ୍ୟ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ଯୋଗୁଁ ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ କରିପାରିନଥିଲି। ଯେମିତି ମୁଁ କହୁଥିଲି ଆରମ୍ଭ କଲାବେଳେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଯେ ଏକ ଭଲ ସମୟ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ, ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ମୁଁ କଥା ହେଉଛେ ଠିକ୍
ଅଳ୍ପ ଦିନ ତଳେ ଆପଣ କଳିଙ୍ଗ ଷ୍ଟାଡିୟମର ଏକ ବିଶେଷ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ ଏବଂ ଯେଉଁ ପ୍ରଚେଷ୍ଟା ବା ପ୍ରୋ ଚେଷ୍ଟା ପ୍ରଫେସନାଲ ଚେସ୍ ଟ୍ରେନିଂ ଫାସିଲିଟିଜ୍ ଯେଉଁ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆରମ୍ଭ ହେଲା, ଆପଣ କ୍ରୀଡ଼ାମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ସାମିଲ ଥିଲେ ସେଦିନ, ଆପଣ ଭାବୁଛନ୍ତି କି ଇଏ ଗୋଟେ ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଓଡ଼ିଶାରେ ଚେସ୍ ଆଡ଼କୁ, ବା ଗୋଟେ ଯେ କୁହାଯାଏ ଯେ ବିପ୍ଳବର କଥା, ଚେସ୍ ବିପ୍ଳବର କଥା, ନୂଆକିରି ଚେସ୍ ଆଉଥରେ ଜୋର୍ରେ ବଢ଼ିବାର ଦିଗରେ ଏକାଡେମୀ ଗୋଟେ କାମ ଦେଇପାରିବ? ଏବେ ଆମ ଓଡ଼ିଶାରେ ସବୁ ସ୍ପୋର୍ଟସରେ ବହୁତ ଫାସିଲିଟିଜ୍ ଏକ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଉଛି, ଏକାଡେମିଜ୍ ହେଉଛି, ଷ୍ଟେଡିୟମ୍ ହେଉଛି, ହକି ହଉ, ଜିମ୍ନାଷ୍ଟିକ୍ସ ହଉ, ବ୍ୟାଡ଼ମିଣ୍ଟନ ହଉ, ବିଭିନ୍ନ ଖେଳରେ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ଏକ ବହୁତ ଅର୍ଗାନାଇଜ୍ ହେଉଛି। ଆଉ ଚେସ୍ଟା ଗୋଟେ ଏମିତିଆ ଗେମ୍ ଯେଉଁଟା ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସପୋର୍ଟ କରୁଛି, ବଟ୍ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ୍ ଗେମ୍। ଆଉ ଏଇଟା ହାଇ ଟାଇମ୍ ଥିଲା ଯେ ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତରଫରୁ ବି ଗୋଟେ ଏକାଡେମିଟେ ଏଇଟା ଯେଉଁ ହେଲା ସେଇଟା ବହୁତ ଆଇ ଥିଙ୍କ ଆଉ ଗୋଟେ ବୁଷ୍ଟ ଦେବ, ଯେ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନେ ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଜାଗା ଅଛି, ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଅଛି, ଏବେ ସେମାନେ ଯାଇକି ଯେଉଁମାନେ ନୂଆ ଖେଳୁଛନ୍ତି ଯାଇକି ଶିଖିପାରିବେ, କି ଯେଉଁ ଅଲରେଡ଼ି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନେ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଯଦି ଟ୍ରେନିଂ ଫାସିଲିଟି ଦରକାର ତା ପାଇଁ ବାହାର କୋଚେସ୍ ଆସିପାରିବେ, ଆଉ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ସେକା ହେବ। ତ ଆମର ବହୁତ ଆମକୁ ସବୁବେଳେ ଭଲ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ସେକା ଖେଳିବା ପାଇଁ ହେଲେ ବାହାରକୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି। ତ ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ଯେ ଏଇଟା ଯେଉଁ ଉଦ୍ଘାଟନ ହେଲା ଏଇଟା ଫ୍ୟୁଚର୍ରେ ଆହୁରି ବଡ଼ ଧରଣର ସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ା ହେବ, ଆମର ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ୍ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ହେବ, ଯେମିତି ବାହାରୁ ବେଶୀ ପ୍ଲେୟର୍ସ ଆସିବେ, ସେଗୁଡ଼ା ସବୁ ହେଲେ ମୁଁ ଭାବୁଛି ଯେ ଆମ ଓଡ଼ିଶାରୁ ଆହୁରି ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଚାମ୍ପିୟନ ହଉ କି ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ ମେଡ଼ାଲ ସେକା ଚେସ୍ରେ ବି ଆଣିବେ। କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଭାବୁଛନ୍ତି କି ପଦ୍ମିନୀ, ଯେମିତି ୱାର୍ଲଡରେ ଚେସ୍ରେ ଯେପରି ଭାବରେ ବଢ଼ିଛି, ଯେମିତି ବ୍ରେକାୱେଜ୍ USSR ଦେଶଗୁଡ଼ିକ କଥା କହିବା ବା ୟୁରୋପର ବହୁ ଦେଶରେ ମଧ୍ୟ ଯେପରି ଭାବରେ ବଢ଼ିଛି ଚେସ୍, ସେଥିପାଇଁ ଗୋଟେ ଓଡ଼ିଶାରେ ମଧ୍ୟ ଦରକାର ହେଉଥିଲା ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଫୋକସ୍ଡ ସେଣ୍ଟର। କାରଣ ଧରନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ କଥା, ଆପଣ ବାପାଙ୍କଠୁ ଶିଖିବା ଆରମ୍ଭ କଲେ, ତାପରେ ଓଡ଼ିଶାର ଜଣେ ଜଣେ ଶିଖିଲେ, ତାପରେ ଆପଣ ୟୁକ୍ରେନର ଗ୍ରାଣ୍ଡମାଷ୍ଟରଙ୍କ ପାଖରୁ ମଧ୍ୟ ଶିଖିଛନ୍ତି ବା ବିଦେଶୀ ଗ୍ରାଣ୍ଡମାଷ୍ଟରଙ୍କ ପାଖରୁ ମଧ୍ୟ ଶିଖିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଘର ପାଖରେ ଯଦି ଗୋଟେ ଭଲ ସେଣ୍ଟର ହେବ, ଧରନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେମିତି ୟୁକ୍ରେନର ଷ୍ଟାରଙ୍କ ପାଖରୁ ଶିଖିଥିଲେ, ସେମିତିଆ ଯଦି ବଡ଼ ଷ୍ଟାର ଯେମିତି ଆପଣ କହୁଥିଲେ ଯେ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଆସିପାରିବେ ଏଠିକି ଶିଖେଇବା ପାଇଁ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ ମାଷ୍ଟର ଆମର ସତ୍ୟପ୍ରଜ୍ଞା ରହିଛନ୍ତି ଦାୟିତ୍ୱରେ, ଯିଏକି ହୋମ୍ ଗ୍ରୋନ୍ ଷ୍ଟାର ହିସାବରେ ଆମେ ତାଙ୍କୁ ଦେଖିଥାଏ ସବୁବେଳେ, ଆପଣ ଭାବୁଛନ୍ତି କି ଇଏ ଗୋଟେ ଓଡ଼ିଶାର ଯେଉଁ ବିଗିନର୍ସ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଯେଉଁ ଯେମିତି କହିଲେ ସୁବିଧାଜନକ ହେବ, ଇଏ ଆମକୁ ଗୋଟେ ଶକ୍ତି କରିପାରିବ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଚେସ୍ରେ, ଯେମିତି ତାମିଲନାଡ଼ୁକୁ ଆମେ କହୁଛୁ କି ଧର ମହାରାଷ୍ଟ୍ରକୁ ଆମେ ଅତୀତରେ ଦେଖିଥିଲୁ ବହୁତ ଏକାଠି ପିଲା ବାହାରିଥିଲେ, ଏବେ ଯେମିତି ତାମିଲନାଡ଼ୁରୁ ବହୁତ ଏକାଠି ଭଲ ପିଲା ବାହାରୁଛନ୍ତି, ସେଭଳିଆ ସ୍ଥିତି ଓଡ଼ିଶାରେ ହେଇପାରିବ? ହଁ, ସବୁ ସ୍ପୋର୍ଟସରେ ଆପଣ ଯେଉଁ ବି ଜାଗାରେ ଦେଖିବେ ଭଲ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନେ, ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ସେ ସ୍ପୋର୍ଟସର ଗୋଟେ କଲଚର ଅଛି। ଆମେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲି ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନେଉଛେ, ଯେଉଁ ପ୍ଲେୟର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ହେଲା, ଟିକେ ଲକ୍ ଫେଭର କଲା, ସେ ପରିଶ୍ରମ କଲା, ତା ପେରେଣ୍ଟସ ତାକୁ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ସେକା ଖେଳିବାକୁ ନେଲେ ତାର ଭଲ ହେଉଛି। କିନ୍ତୁ ଯଦି ସେ ଜାଗାରେ ହିଁ ସେ ଷ୍ଟେଟ୍ରେ ହଉ ବା ଆମ କଣ୍ଟ୍ରିରେ ବି କି ବାହାରେ ବି ଦେଖିବା, ତାଙ୍କର ଯେଉଁଠି ସେ ସ୍ପୋର୍ଟସ କଲଚରଟା ଅଛି, ମାନେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତରଫରୁ ହଉ କି କିଛି ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ, ଯେଉଁମାନେ ଗୋଟେ ଟିକେ ବେଶୀ ବଡ଼ ୱେରେ କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁଠି 100ଟା ପିଲା ଯାଇ ଖେଳିପାରିବେ କି 1000ଟା, ତ ତାହେଲେ ବାହାରର ବହୁତ ଚାନ୍ସ ଅଛି। ଆଉ ଏମିତି ଆମେ ଭାବିବାନି ଯେ ଆଜି ହେଲା ଆଉ ମାସେ ପରେ କି ବର୍ଷେ ପରେ ଭାବିବା ଯେ କିଏ ବାହାରିଲେ କି ପିଲା, କାରଣ ଏଇଟା କିଛି ଏମିତି କ୍ୱିକ୍ଲି ତ ରେଜଲ୍ଟ ଆମେ ଆଶା କରିପାରିବାନି, ସମସ୍ତେ ବହୁତ ପରିଶ୍ରମ କରୁଛନ୍ତି। ଇଭେନ୍ ଆମର ଆପଣ କହିଲେ ସତ୍ୟପ୍ରଜ୍ଞାନ, ସିଏ ଆମର ଏଇଟା କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ବି ଗୋଟେ ଲମ୍ବା କ୍ୟାରିୟର ରହିଛି, ଆଉ ଆମେ ନିଜେ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନେ ଦେଖିଛୁ, ଆପଣମାନେ ବି ଦେଖିଛନ୍ତି ଯେ କେତେ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟସ ଖେଳିଛୁ, ସବୁଆଡ଼େ ଖେଳିଛୁ, ବାହାରେ ଯାଇକି କରୁ, ବାହାର କୋଚେସ୍ ମାନଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଚାନ୍ସ ମିଳିଲା ଆମର ଗୋଟେ ଗ୍ରୁପ୍ କରିକି ଟ୍ରେନିଂ ହେକା ଅର୍ଗାନାଇଜ୍ କରୁ। ତ ଆଇ ଥିଙ୍କ ଏ ଯେଉଁ ଟ୍ରେନିଂ ଏକାଡେମୀଟା ହେଲା, ତା ଫଳରେ ବହୁତ ପିଲା ବାହାରିବେ, ଶିଖିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କୁ ଚାନ୍ସ ମିଳିବ, ସେଇଥିରୁ କେତେ ଜଣଙ୍କ ପେରେଣ୍ଟସ ଯଦି ସେତିକି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ନେବେ ଆଉ ପିଲାମାନଙ୍କର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ରହିବ, ତାହେଲେ ବାହାରି ପାରିବେ। ସେ ଆଟଲିଷ୍ଟ ସେଇ ଯେଉଁ କଲଚରଟା ଗୋଟେ ଡେଭଲପ୍ କରିବା ପାଇଁ ଏଇଟା ବହୁତ ବଡ଼ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ। ଚେସ୍ କଲଚର ବା ଯେଉଁ ଚେସ୍ ସଂସ୍କୃତିର କଥା କହୁଛନ୍ତି, କ୍ରୀଡ଼ା ସଂସ୍କୃତି ନିହାତି ଭାବରେ ହେବା ଦରକାର ଓଡ଼ିଶାରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇସାରିଛି। ହକିକୁ ନେଇକି ଆମେ ବହୁତ ଦେଖିଛୁ, ମହିଳା ଫୁଟବଲରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଏକ ପରମ୍ପରା, ଆଥଲେଟିକ୍ସରେ ଦେଖୁଛୁ, ଏବଂ ଚେସ୍ରେ
पद्मिनी हूँ किरण मनीषा हूँ सत्यप्रज्ञ थे शेखर बाबू थे पूर्व जो मानक धारा आस्ते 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 बढ़ी आगुक हूँ तो आगुक आहरी बढ़ जेहेतु पद्मिनी अच्छा विशेष क्यारिअर कथ सहित न्यूज करवाई बर्तमान जो चली समसामयिक धारा चेस्र से विषय प्रतिक्रिया नाटा उचित हो भाई पद्मिनी बहु वर्ष पर पुणि थे एशियन गेम्स को चेस् फेरी इंडियन टीम जाऊँ आम भावुँ पद्मिनी थे कि पद्मिनी नहांती दल रे हाँ निश्चित मोर भी बहुत इच्छा था टीम रे रही इवेन जनवरी जिते गोटे प्रोविजनल लिस्ट थी मत मेल आसा जो टीम रे अच्छी बट पर जेहेतु टूर्नामेंट भी लेट सब शिफ्ट हो तो लास्ट रे जिते फाइनाली से मैंने मेन टीम टा जिते अनाउंस कले जो लिस्ट रू ने से लिस्ट मोर रेटिंग ड्रॉप कर आमर चेस रे रेटिंग सिस्टम टा गोटे बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करे रेटिंग अनुसार टीम रे सिलेक्ट हूँ तो जेहेतु से मंथस रे मोर रेटिंग ड्रॉप कर टीम रे आई बट मु से चेष्टा करुच्ची जे आगु को जो टूर्नामेंट से खेल से जमी मोर रेटिंग टा इम्प्रूव हम 2010 परे आपण मही 2006-2010 परे पुणि थे एशियन गेम्स को फेरी चेस एवं हम्पी हंतु हरिका हंतु झियो एवं पुओ वर्गरे हम 10 जन खेले जाउछन खेलिया पे कोन चांसेस देखुछन आगरु तो हरिका हंतु हम्पी हंतु मेडल जीती चंती आपण भावुछन ओडिसा भारतर चांसेस कोन रहिछि टीम इवेंट रे हो इंडिविजुअली आपण भावुछन हमें स्वर्ण पदक संभावना अछि हम्पी और हरिका से मैंने बहुत एस्टाब्लीश्ड प्लेयर्स मैंने ग्रैंड मास्टर्स अमर इंडिया रो दी जन फीमेल प्लेयर जो मैंने ग्रैंड मास्टर टाइटल पाई सहित आम तीन जन यंगस्टर्स भी अच्छा जो मैंने आई थिंक हाँ 20 कि 23 भितर एज हम से मैंने बहुत पेरेन्ट्स मैंने भी से इंटरेस्ट नहीं खेलुंट आतर गोटे प्लेयर सिब्लिंग है प्रज्ञानंद सी इंडिया वन ऑफ द एबे बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स तो मु भाबुची जे बहुत भल वेमेन्स रे बहुत भल चांसेस अछि आउ इवन ओपन कैटेगरी रे भी बहुत भल चांसेस अछि कारण गोटे मिक्सचर ऑफ टिके एक्सपीरियंस प्लेयर्स आउ जो नुआ यंग अपकमिंग प्लेयर्स माने अछंती जो माने कि बहुत ही परिश्रम करूछंती आउ सेतिके डेडिकेटेड अछंती तो मु भाबुची आमर इंडिया रो भल चांसेस अछि एशियन गेम्स रे जो दिजन कथा चुंबक कहले पद्मिनी से होती प्रज्ञानंद भौणी होती वैशाली दुईज जाक अच्छा भारतीय दल एशियन गेम्स खेल सकाशे और चेस अलंपियाड महाबलीपुरम जो अनुष्ठित होता से दुईज जाक थी ये पुरुष दल रही सी महिला दल रही ये अपूर्व जिनस कि अलंपिक रे चेस्र प्रवेश को लेकिन आम अनेक शुणुचु किंतु हो पारुनी आपण भावुंत कि जेहेतु एशियन गेम्स को आसला आपड़ भावुंत कि आगामी दिन में हूँ तो चेस आसी पार ओलंपिक को आई थिंक चेस रमर जो फॉर्मेट्रे गेम्स गुड़ा हो स्विस फॉर्मेट्रे मत लगे ये गोटे वे रे बहुत भल बिकज से कैंड ऑफ लाइफ को रिलेट कला भाया हुए इवेन मानते जदि गोटे भी अर्ली राउंडस खराब है तुमको कम बैक करने चान्स मिले किंतु आई थिंक ओलंपिक गेम्स हो बा एशियन गेम्स हेकर ए फॉर्मेटा एत सूट कैनि कारण गोटे गेम जीव सिक्स आवर्स आ सिक्स आवर्स चलला एमती नुहजे जना पड़ जे किए मेडल आसव किए आसवनी तापर 10 डेज जाके टूर्नामेंट जीव तो मे बी फ्यूचर जदि फॉर्मेट हेकर मॉडिफिकेशन हम आउ टाइम कंट्रोल रो चेंजेस जेंती क्लासिकल गेम टा बहुत लंबा गेम चले मे बी रैपिड फॉर्मेट को से माने आनी ब्लिट्स भी परबो अपन जदी कोई ब्लिट्स स्ट्राइक हे परबो बट ब्लिट्स रे चेस रो जो गेम रो येटा ठीक कम जाए तो मते लाउछ रैपिड टा इंक्लूड हे परबो मे बी नॉकआउट फॉर्मेट रे हमरो वर्ल्ड कप हे कावे से उडा से माने इंट्रोड्यूस करबो तो सब बेले चेष्टा चलछि बट 2010 आपण कहले 2010 एशियन गेम्स रे थिला एबे वापस आसीछि चेस तो तार जदि सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन हबो से माने देखिबे सब ओलंपिक कमिटी हेका समस्या मे बी चेस फ्यूचर रे हबो आमर चेस रो जो आपण भी कहले अलगा ओलंपियाड हुए जो थरे ऑलमोस्ट 150 पाखा भी कंट्रीज पार्टिसिपेट करंती आ सब कंट्री रु 5टा ओपन सेक्शन रे प्लेयर्स आउ 5टा वेमेन कैटेगरी प्लेयर्स आसंती तो बहुत सब कंट्री रो टॉप प्लेयर्स माने पार्टिसिपेट करंती बट हेडा गोटे बहुत बड़ा ह्यूज फेस्टिवल इन इट्सेल्फ थाए
तो मु भाबुचि किंतु मेन ओलंपिक्स रे भी चेस आसी परिबो किंतु आपण को खेल को नै के गोटे जो माने समालोचक जो माने क्रिटिक से माने कहंती जे एटा खेल ही नहि खेल रो से माने संज्ञा बा खेल को बुझेला बेले कहंती जे फिजिकल एक्सरसाइज टा खेल सहित फिजिकल एक्टिविटीज फिजिकल इन्वॉल्वमेंट टा निहति दरकार आउ चेस रे आदु ता नाहि तुनु ये खेल ही नहि ये मध्य बेले बेले बहुत क्रिटिक कहते से कहते चेस्टा ओलंपिक रे आसीबो काहेकि जो खेल ही नुहे आपण से जो मैंने से आधार कहते फिजिकल एक्टिविटीज आदो नुहे दुई जन बसिबे चुपचाप खेलिबे तेणु जो खेल सहित गोटे फिजिकल एक्टिविटीज कथा शारीरिक संजोगर कथा व्यवहार कथा जो कहुए खेल को मन पकेला बेले ता आदो चेस रे नाही बोली कहुए कहुए आकु खेल आमे ग्रहण करूना आपण से समालोचक मान कौन कहे मतलब बहुत रॉन्ग आइडिया जे चेस टा स्पोर्ट्स नुहे जो मैंने कहती इवन दो किछि फिजिकल कांटेक्ट नाही बट आमे मेंटली एक्टिव रही कि सिक्स आवर्स खेलिबा पई से फिटनेस टा दरकार कारण जदि टायर्ड हो जिवो बॉडी से आउ खेली हबनी आउ माइंड ठीक से भाबी पारिबनी तो बॉडी को भी फिजिकली बहुत फिट रखिया पड़िबो आउ आमे कौन न्यूट्रिशन खाइबू से गुड़ा सब भी देखा पड़छे एक्सरसाइज करा पड़छे मेडिटेशन करा पड़छे आउ ता सहित चेस रे जेंते स्पोर्ट्स रे थाए कंपटीशन गोटे विनर थाए चेस रे भी जते जण भी खेलंतो 100टा प्लेयर गोटे चैंपियन हबो समस्तन को इक्वली रिकॉग्निशन मिलुनी आउ तापरे दीटा प्लेयर रो ड्वेलिंग रहउछि तांकर कंपटीशन रहउछि के बेटर स्ट्रैटेजी कर पाउची के बेटर मूव्स चलाउची के ओपोनेंट को एंटिसिपेट कर पाउची तो सब जिनस रही बट ऑल्सो चेस्टा एनाटोली कार्पोव कहिसंती जे चेस इज आर्ट साइंस एंड स्पोर्ट्स तो सब एलिमेंट रहउचे चेस रे बट ऑल्सो आई थिंक चेस्टा गोटे स्पोर्ट मेनली गोटे स्पोर्ट कारण से फाइट रहउची स्ट्रैटेजी थिंकिंग रहउची फिटनेस भी दरकार तो स्पोर्ट्स रे जहा जहा दरकार खाली एक्सेप्ट फिजिकल फाइट छोड़ा बाकी सब रही चेस रे जेमती आपण ठीक कहुतले गोटे कथा शब्द जे मेडिटेशन कथा ध्यान रो कथा निहत और आपण को खेल रे बहुत आवश्यक कारण गोटे गोटे चाल आपण को प्रतिपक्ष जहा चलांती ता पछरे से मनकर आउ आगामी चाल रो 3-4 टी मध्ये से टिकेटे संकेत मध्ये दे थांदी तण ताकु देखिबा को पड़े निरेखे कि भाबिबा को मध्ये पड़े तण ध्यान बा एकाग्रता निहत आवश्यक आमे जानिचु जो माने आपण को बहुत दिन जानिचु पिला बेलु जानिचु आपण गीता नियमित पढ़ुले एबे गीता पाठ करुछंती ना नाही हां मु जेतेबेले माने जस्ट डेली हिसाब रे जमते गाधे की प्रे करे सेतेबेले मु गीता पढ़े मु देखी छी बाबा सबबेले पढ़ंती तो मु भी सेडा फॉलो करे दीदी भी फॉलो करे आउ गीता रु बहुत जिनस सिखिबा को भी मिले जमते कृष्ण कहिसंती अर्जुन को जे तमे तमर जहा कर्म अछि सेडा करो सेटा इम्पोर्टेंट हेतर बहुत जिनस सिखिबा पे अछि तो मु पढ़े स्टिल पढ़े निष्काम कर्म माने आपण निज कर्म करंतु सफलता बा कोन आपण पाइबे ताकू ध्यान दियंतु ने आपण आपण को कर्म करि चलंतु त एटा मते आपण प्रेरणा दिए आपण को चेस रे बढिया पे मते सेडा प्रेरणा दिए आ बेले बेले हमर चेस रे जतळ मु प्रेशर नै कि भाबे जे एते परिश्रम करछि रिजल्ट भी दरकार किंतु जते प्रेशर नेले भी होबनी तो आमे माने मु जदि मोर कर्मटा कले जहा रिजल्ट आसीबो सेडा को आमे एक्सेप्ट कराउ पड़िबो आ भलो आसेले भलो कथा नले आमे सिखिबा आ आगु को जहा एक्शन नबा को पड़िबो सेडा करिबा तो सेडा मो पई गोटे भलो मोटिवेशन आ रिमाइंडर जे जतेबेले मते लागे जे कोन करा कथा तो गीता रे भी कुहाई छी बाबा भी सेडा मते रिपीट करंती जे तू तो काम कर जहाँ भी कर्म अच्छे सेटा कर तापरे जहाँ हबा कथा हबा दर्शक बंधु आउ गोटे भितरी कथा आपन को कहिया चाहिबी जेतेबेले अति छोटो थिले स्कूल रे पढ़ुले पद्मिनी तांग घर को गले तांकर जो रूम से रूम रो कांथ झरका कबाट सब सबुठी आमे देखिछु जे गोटे गोटे स्लीप मराइतु स्लीप रे थिबो आज सकाळ मु या पढ़िबी आज खरा बेले मु एई चेस मूव टा प्रैक्टिस करिबी एते समय बही पढ़िबी एते समय चेस खेलिबी सो चारि दिग मरहाइतबो पद्मिनी से सिस्टम चली छिना बे बंद हेगलानी ना आई थिंक एबे मु माने जेतो इलेक्ट्रॉनिक सेखा बेसी आसलानी इलेक्ट्रॉनिक की ये रे मु नोट डाउन कर दउ छी जहा जहा मोर रही छी एक्टिविटीज करा कथा मझे रे करू नथिली बट देन बहुत ओवरवेलमिंग लागे जे बहुत जिनस अछि करबा पई
जना पड़े निजे कौन कौन करिबे टाइम टा पड़े किंतु एबे मु पुन थरे लिस्ट डाउन करछे ऑल्दो कांथ कि ये रे चिपकोनी बट मु नोट डाउन करके रखुची। पद्मिनी जदि चेस रो कथा में कहिबा उड़ीसा रे जो आपण माने होंतु सत्यप्रज्ञ तांका भाई सत्यकाम होंतु आपण माने आसिले देवाशीष होंतु स्वयं से आसिले किरण मनीषा जो माने आपण सब बहुत आसी ना कले परिवार फैमिली रो सपोर्ट आपण समस्तंकर करियर रे आमे देखिचु दर्शक बंधु आपण को कहिया पे ये लागुची माने जो फैमिली रो सपोर्ट बा परिवार रो सपोर्ट गोटे वर्ष पद्मिनी का बापा सुकाउ तांके प्रोफेशन छाड़ी के केवल पद्मिनी को पे आस्तिले आपण भाव जों फैमिली रो सपोर्ट गोटे चेस रे ओडिसा गोटे आगे बारे आपण को करियर ये रे बापा गोटे वर्ष पूरा छाड़ी देले तांके प्रोफेशन केवल आपण को चेस रे केमरे आपण भलो ना करियो बोली गोटे फैमिली रो गोटे बडो सपोर्ट चेस को बढ़े ची ओडिसा रे डेफिनेटली आई थिंक विदाउट पेरेंट सपोर्ट आम आप जो भी प्लेयर्स मान का ना कहले किरण मनीषा महंती हूँ स्वयं मिश्र देवाशीष किस इवन सत्यप्रज्ञा भाई आउ सत्यकाम भाई जो मैंने भी चेस खेलिले आउ परे कैरियर को रखिले विदाउट पेरेंट सपोर्ट बिल्कुल भी पॉसिबल नथिला आम ओडिसा रे सेमिति कल्चर एबे मे बी स्टार्ट हब आउ फ्यूचर रे सेडा हब किंतु सेतेबेले बिल्कुल भी नथिला आउ इंडिविजुअली पेरेंट्स माने तांको एफर्ट रे आमको जते बाटो नै पारिले नेले आउ बहुत सैक्रिफाइस रहिछि पूरा फैमिली रो माने गोटे पेरेंट जदि नै कि जबो आउ गोटे पेरेंट्स को बाकी सब हैंडल करया पडियो कारण सबबेले नॉट नेसेसरीली तमरो छोटो आमरो इंडिया रे जेमति न्यूक्लियर फैमिली तो नाही तो बाकी जॉइंट फैमिली ग्रैंड पेरेंट्स माने अछंती तो समस्तों को देखिया पड़ियो तो आउ घरे सिबलिंग मोर सिबलिंग अछि ताको भी बहुत सैक्रिफाइस करा पड़ला कारण मो संगे जदि मम्मी ट्रैवल कला कि बाबा ट्रैवल कले से तार खाइबा कोन सब निजे निजे समस्तों को करा पड़े तो आई थिंक पूरा होल फैमिली रो सपोर्ट सैक्रिफाइस रहिछि मते आजि जहाँ भी रिकॉग्निशन मिलुची कि मोर जहाँ भी अचीवमेंट्स अच्छी से पूरा क्रेडिट मु देबी मोर फैमिली को पेरेंट्स को मो सिस्टर को मते सब वाले सपोर्ट करी छंती मते जहाँ भी दरकार माने मु एमती घरे जंती क्वीन तो मोर सब से माने सहयोग मोर करी छंती आ बिना डिमांड रे भी जिनस आसी जाए से माने तांकडू भावंती जे मु चेस खेला पे कौन टा एनवायरमेंट रखिले कौन कले से फोकस करी परिबो जेमती ताकु डिस्ट्रैक्शन न होबो तारो टूर्नामेंट खेली गला ले आज कल मु जतले बाहर जाए बे दीदी बाहर रहूछि तो जदि मु ता घर को मते 2 डेज मिलिला जीबा पे टूर्नामेंट मझिरे से मते ट्रैवल कला ले जिंस कैरी खाइबा कैरी कयो भलायनी से किंतु कहबो जे पैक करके दबो जे तू नेकी जा बहुत मना करबे किंतु जबरदस्ती दबो तापरे मु जतले पहुंची जाए किंतु से जो खाइबाटा दे थाए तापरे मु भाबे जा हो मु सेटा नहीं कैसेली कारण तमे गोटे ऑड टाइम रे पहुंचिबो खाया मिलिबोनी ता कोठ जाएंगे खाइब एते लेट आस रे मु जदि एकला ट्रैवल करछि बाहर जाएंगे मु चाहे भी नहीं खाया पे माने गोटे प्रोटेक्टेड एनवायरमेंट रे चाहिए किंतु सेतळे मते लागे जे जा हो आनी के आसीली ता कथा माने की तो एमते बहुत जिंस रोई छे आउ से माने विदाउट डिमांड करंती आउ सब बेले चेष्टा करि छंती जे मु जेमते गोल से कम रे अचीव करबी हमरो इवन ओडिसा रे बहुत लोक विश करंती मते जे मु आउरी जेमते भलो करबी तो से माने सब बेले तांकर पूरा फुल सपोर्ट जो विश रा कथा मु भाव जो से विश भीतर गोटे होची निहाती भाबर थिबो ग्रैंड मास्टर कारण चेस रे आपण जानि छेंती जे विभिन्न प्रकार रहिची जो टाइटल रहिची जो फिडे मास्टर हो बा WGM हो IM हो एवं सबटु श्रेष्ठ हिसाब रे GM पाइबा एवं तापर आजकल सुपर GM रा कथा मध्य चेस दुनिया रे आमे सुनुचु लोक होउचंती मध्य आपण पाखरे गोटिए नॉर्म मध्य GM रा बथे रहिची पद्मिनी इंटरनेशनल मास्टर एवं ता सहित GM नॉर्म गोटिए रहिची किंतु निहाती भाबरे जो विश रा कथा आपण को जन टार्गेट रा कथा ग्रैंड मास्टर मध्य निहाती भाबरे जल्दी होवा पे मन रे रहितिबो हां चेस रा ओडे एमतिया गेम जो थरे कि समस्ते इक्वली सेम गोल पाई लड़ी परिबे तो तारो किसी जेंडर बायस नहीं कि एज बैरियर भी नहीं तो सेथिपाई आम समस्ते फीमेल हो कि छोटो पिला हो समस्ते ग्रैंड मास्टर टाइटल पाई आम चेष्टा करू जोड़ा कि चेस रो हाईएस्ट टाइटल आउ इंडिया रे दी जनो फीमेल प्लेयर ग्रैंड मास्टर हिछंती आमे आगुरु भी कथाले कोनेरु हम्पी आउ द्रोणावली हरिका जतेबेले मु फीमेल टूर्नामेंट्स रे खेले आमर बेसी ग्रैंड मास्टर्स नांती फीमेल टूर्नामेंट्स रे सेथिबे
ओपन टूर्नामेंट्स पार्टिसिपेट कले ही मत रेटिंग को मु बढ़े परिबे प्लस ग्रैंड मास्टर नॉम रो भी चांसेस बढ़ुची ओपन सेक्शन आउ मु फीमेल रे भी पार्टिसिपेट करुची तो मत लगे जे सेथि पई टाइम भी मोर डिवाइड होची बट मोर सबुले चेष्टा करुची एबे मु ताकि जेमते जल्दी ग्रैंड मास्टर टाइटल मोर अचीव कर परिबे रेटिंग मते करायो पड़िबो ऑलमोस्ट 100 एबे 50 पॉइंट्स पाखापाखी आउ दुटा ग्रैंड मास्टर नॉम मोर करिवार अछि मु जे भूल कहते मत संशोधन अपन करि परबे 2500 एलोप रेटिंग दरकार हेते एवं तीनोटी ग्रैंड मास्टर नॉर्म दरकार हेते तीनोटी बा तीनोटी नॉर्म एवं ता सहित एलो रेटिंग 2500 छुइला मात्र के जने चेस तारका ग्रैंड मास्टर नै परबे एटा हमर दरकार हेते हां एटा हमर दरकार जो भी टाइटल हो ग्रैंड मास्टर टाइटल पे तीनटा ग्रैंड मास्टर नॉम 2500 रेटिंग क्रॉस करयाकु पड़े आउ आई एम टाइटल पे तीनटा आई एम नॉम आउ 2400 रेटिंग एमते सब रहिछि टाइटल रो रिक्वायरमेंट्स पद्मिनी चेस ओलंपियाड जेम आपण कहतुले जे ओलंपिक रे होय तो जाई नसिना चेस किंतु चेस ओलंपियाड बड़ बहुत बड़ 150 रु बेसी देश आसी थाए एवं आपणकर जो माने सब बड़ बड़ चेस पंडित जो माने चेस रो गुरु से माने मते बहुबार कहंती आपण ओलंपिक कथा काई कहउचंती किंतु आमर जो चेस ओलंपियाड होय पूरा 15 दिन 17 दिन सबुत जन जाक खेलाड़ी रहते कारण पूरा राउंड से खेलवाक पड़े ओलंपिक रे मध्य सब खेलाड़ी एकाठी रहते आथलेट वाले आसिले तांकर 3 दिन आथलेटिक्स सरीगला से फेरी जाती निज देश को कि हॉकी वाला आसिले तांकर 5 दिन हॉकी टूर्नामेंट सरले से फेरी जाती ओलंपिक विलेज रु किंतु आमर जो चेस ओलंपियाड रे पूरा 150-160 देशर खेलाड़ी पूरा आरंभ रु शेष पर्यंत रहते कारण प्रति राउंड से खेलवाक पड़ता है चेस ओलंपियाड नियमित भाव में आपन खेली चंदी निकट महाबलीपुरम रे मध्य जो होला स्त्री इंडियन टीम रे आपन शामिल थिले चेस ओलंपियाड गोटे रेगुलर आपन जाई गोटे कहिबे जे आपन अभिज्ञ पद्मिनी राव चेस ओलंपियाड जन अभिज्ञ खेलाड़ी हां मु लास्ट 4टा चेस ओलंपियाड रे पार्टिसिपेट करछि 2014 नॉर्वे रे हितला सेठी मते इवन मु जो बोर्ड रे खेलुथिले 5th बोर्ड रे मते गोल्ड मेडल मिलितला 2016 अमर हितला बाकू रे सेठी मोर पर्सनाली एत भल परफॉर्मेंस नथला बट आम टीम भल कर 2018 रे बाटू जॉर्जिया रे सेठी भी भल टूर्नामेंट थिला टीम रो बट मेडल आमे मिस करथिलु आउ एबे 2022 लास्ट ईयर महाबलीपुरम रहला सेथरे भी मु पार्टिसिपेट करथिली तो मोर लास्ट 4टा चेस ओलंपियाड जो हेछे मु सेथरे पार्टिसिपेट करछि आउ इंडिया पई खेलिबा एटा बहुत गोटे बड़ अपॉर्चुनिटी थाए आउ ओलंपिक्स भलिया आम चेस ओलंपियाडा गोटे बहुत इम्पोर्टेंट टूर्नामेंट सबू कंट्रीज रो टॉप प्लेयर्स मैंने पार्टिसिपेट करती आउ तुम सब बेले आम चेष्टा कर जे जे भी ओलंपिक्स खेलुची कि आम चेस ओलंपियाड आम चाहूचे जमी आम टीम पे बेस्ट परफॉर्मेंस सब बाकी टूर्नामेंट रे जहाँ भी हो ए टूर्नामेंट रे हमको तो भल करने को पड़ो तो बहुत इम्पोर्टेंट टूर्नामेंट एटा आउ मोर भल एक्सपीरियंस रही माने आई होप कि आमे आगु को जेंकी चेस ओलंपियाड रे भी गोल्ड मेडल आनिबो इंडिया पे पद्मिनी जिमते आपण कहतले जे नुआ नुआ पिला भलो पिला बे इंडिया रे बाहर इटा गोटे नुआ जिनस मु भी व्यक्तिगत लक्ष्य करती आगुरु आमे देखुतले जे वयस्क माने इंडिया रो चेस रे ना करुतले किंतु विश्वनाथ आनंद यंग एज रे करिवा पर एबे आमे देखुतु से आपण निहाल को कथा कोंतु गुकेश को कथा कोंतु कि पग्रानंद को कथा कोंतु छोट छोट पिला से ग्रैंड मास्टर होउचंती बहुत भल करउचंती ये गोटे भावचंती कि जो जे अरे सीए भल कला मु भल करू ये गोटे मध्ये गोटे पॉजिटिव प्रतिद्वंदिता चेस दुनिया रे इंडिया रे प्रवेश करची हां आई थिंक जते बेले पे गोटे ग्रुप बाहरे से ग्रुप रे गोटे तंकर निजर गोटे पॉजिटिव कंपटीशन थाए जो थे माने एक दूसरे को से इंस्पायर करते भल करने प्रज्ञानंद गुकेश अर्जुन एरिगेसी एम सब रौनक सदवानी मैंने सब गोटे एज ग्रुप रमी आम जमी भी ओडिशा रे बाहरी थिलु जिते मु किरण मनीषा मंती उत्कल अन्वेश स्वयं देवाशीष आमर गोटे ग्रुप थिला जोठे आम एकाठी ट्रेनिंग नौलु कोचेस मान को डाक एकाठी ग्रुप रे करूलु तो मु भावचे से जो एकेडमी से थ्रू से ग्रुप से एका बाहर से निज निज भितर कंपिटिशन रोब जोटा कि इन्स्पायर कर एक दूसरे को सब चेष्टा करेंगे जे भल करू कारण सी भल कले मोर भी ताकु खेलने मो तांगे मोर भी स्टैंडर्ड इम्प्रूव कर कारण कंपिटिशन माने नुहजे आम मुझू बेटर हेले से सफिसीयंट
କାରଣ ଇଣ୍ଡିଆରେ ୱାର୍ଲଡରେ ସବୁଆଡ଼େ କମ୍ପିଟିସନ୍ ରହିଛି, ଆମକୁ ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ହେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଏଇ କମ୍ପିଟିସନ୍ ହେକା ବହୁତ ଭଲ। ଆଉ ବିଶ୍ୱନାଥନ ଆନନ୍ଦଙ୍କ ପରେ ଏବେ ଯେଉଁ ନୂଆ ଜେନେରେସନ୍ ଆସୁଛି, ସେ ବହୁତ ବର୍ଷରୁ ତାଙ୍କର ରହିଛି ୱାର୍ଲଡ ଚାମ୍ପିୟନ ସେ ହେଲେଣି, ଆଉ ସେ ସବୁବେଳେ ଇନ୍ସପାୟାର କରୁଛନ୍ତି ନୂଆ ନୂଆ ଯିଏ ବି ଇଣ୍ଡିଆରୁ ବାହାରୁଛି। କିନ୍ତୁ ବହୁତ ବଡ଼ ଗ୍ୟାପ୍ ପରେ ସେଇ ପୁରା ଟପ୍ 20ରେ ୱାର୍ଲଡରେ ରହିଲା ଭଳିଆ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନେ ବାହାରୁଛନ୍ତି। ତ ଏଇ ଗ୍ରୁପ୍ ଯେଉଁ ତାଙ୍କର ନିଜ ନିଜ ଭିତରେ ପଜିଟିଭ କମ୍ପିଟିସନଟା ମତଲବ ହେଉଛି ହେଲ୍ପ କରିବ କରୁଛି ତାଙ୍କୁ, ଆଉ ସେମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଯେ ଯେମିତି ୱାର୍ଲଡରେ ବେଷ୍ଟ ହେବେ, ନୁହଁ ଯେ ଜଷ୍ଟ ମୋର ଯେ ନେକ୍ସଟ ପର୍ସନ କି ମୋର କମ୍ୟୁନିଟିରୁ ଯିଏ ଆସୁଛି କି ମୋ ଷ୍ଟେଟରୁ ଯିଏ ଆସୁଛି ତାଠୁ ଭଲ ହେଇକି ରହିବାର ସେତିକି। ଆନନ୍ଦଙ୍କୁ ହରାଇବା, କାର୍ଲସନ୍ଙ୍କୁ ହରାଇବା, ସେ ଗୋଟେ ଇଏରେ ଝୁଙ୍କରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ୟଙ୍ଗଷ୍ଟର ମାନେ ଖେଳିବା ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି। ଏଇ ଯେଉଁ ଚେସ୍କୁ ନେଇକି ଯେଉଁ ଲିଗ୍ ଆରମ୍ଭ ହେଲା, ଆପଣ କେମିତି ଦେଖୁଛନ୍ତି? ଇଏ ଗୋଟେ ଭାବୁଛନ୍ତି ଆଇପିଏଲ୍ ଭଳିଆ ଇଏ ଗୋଟେ ମୁଭମେଣ୍ଟ କରିପାରିବ? ଏବେ ଗ୍ଲୋବାଲ ଚେସ୍ ଲିଗ୍ ହେଲା ଦୁବାଇରେ ହେଲା, ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର୍ଟ। ବହୁତ କଣ୍ଟ୍ରିଜରେ ତାଙ୍କର ନିଜ ନିଜର ଲିଗ୍ ସବୁଗୁଡ଼ା ଅଛି ଯେଉଁଥିରେ କି ତାଙ୍କ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନଙ୍କୁ ଚାନ୍ସ ମିଳେ, ପ୍ଲସ୍ ସେମାନେ ବାହାରୁ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନଙ୍କୁ ଡାକନ୍ତି ତାଙ୍କ ପ୍ଲେୟର୍ଙ୍କ ସହିତ ଖେଳିବା ପାଇଁ। ତ ତାକି ଯେମିତି ତାଙ୍କ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନଙ୍କୁ ଆହୁରି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ମିଳିବ, ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ବାହାରକୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବନି ଖେଳିବା ପାଇଁ। ତ ଗ୍ଲୋବାଲ ଚେସ୍ ଲିଗ୍ଟାରେ ଥିଲେ ଆମ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ସ କେତେ ଜଣ ଥିଲେ, ବଟ୍ ମୁଁ ଭାବୁଛି ଯେ ଆମର ଯଦି ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଚେସ୍ ଲିଗ୍ ହେବ ସେଇଥିରେ ଆହୁରି ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନଙ୍କୁ ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାନ୍ସ ମିଳିବ। କାରଣ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟସ୍ ଗୁଡ଼ାକରେ ଖାଲି 10ଟା ପ୍ଲେୟାର ଖେଳୁଛନ୍ତି, ସେ 10ଟା ପ୍ଲେୟାର ସବୁଠି ଖେଳୁଛନ୍ତି, ତ ନୂଆ ଯେଉଁମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ଚାନ୍ସ ମିଳୁନି। ତ ମୁଁ ଭାବୁଛି ଯେ ଆମର ଯଦି ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଚେସ୍ ଲିଗ୍ ଗୋଟେ ହେବ ସେଇଥିରେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବେ ଆମ ଇଣ୍ଡିଆରୁ ଯେଉଁମାନେ ୟଙ୍ଗ ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି ବା ଟପ୍ 20 ଟିକେ ହରାଇଜନ୍ ବଢ଼େଇକି ପ୍ଲେୟର୍ସ ମାନଙ୍କୁ ବି ଚାନ୍ସ ମିଳିବ, ତାକି ସେମାନେ ତାଙ୍କର ନେକ୍ସଟ ଷ୍ଟେପ୍ଟା ନେଇପାରିବେ। 2009 ଆପଣ ପ୍ରଥମ ଯୋଉ ଷ୍ଟେଟ୍ରେ ଗୋଟେ ପୁରସ୍କାର 2005ରେ ମୁଁ ଭାବୁଛି 7-8 କିମ୍ବା 9 ବୋଧେ ପ୍ରଥମ ଟାଇଟଲ ମନେ ଅଛି? ସେଇଟା ଟିକେ ମନେ ଅଛି, ମାନେ ମମି କହେ ଯେ ମୁଁ ଆଗରୁ ବୋର୍ଡରୁ ଟୋଟାଲି 5 ଘଣ୍ଟାରେ ବସିବି, ମାନେ ଟୋଟାଲି ବୋର୍ଡରୁ ଉଠୁନଥିଲି, କନଷ୍ଟାଣ୍ଟଲି ବସିକି ରହୁଥିଲି। ତ ହଁ, ଅଳ୍ପ ଟିକେ ମନେ ଅଛି, ପୁରା ମନେ ନାହିଁ। ମନେ ଅଛି କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମ ସଫଳତା, ଗ୍ରାଣ୍ଡମାଷ୍ଟର ହେବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଟାର୍ଗେଟ ବା ବଡ଼ ଟାର୍ଗେଟ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ। କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଯେଉଁ ସମସାମୟିକ ଖେଳାଳି ଯେଉଁମାନଙ୍କ ନାଁ ଆପଣ ଟିକେ ଆଗରୁ ମଧ୍ୟ କହିଲେ, ସେମାନେ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ତା ସହିତ ଗୁରୁ ମଧ୍ୟ ହେଇଗଲେଣି। ଯେ ସ୍ୱୟଂସ୍କ କଥା କହିବା, ସେ ତ ମହାବଲିପୁରମରେ ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ଚେସ୍ ଅଲିମ୍ପିଆଡ ହେଲା, ସେ ଭାରତୀୟ ଦଳ ସହିତ ଅନ୍ୟତମ କୋଚ୍ ଭାବରେ ମଧ୍ୟ ଥିଲେ। ଦେବାଶିଷ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ପିଲାଙ୍କୁ ଶିଖେଇବା ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି, ସତ୍ୟପ୍ରଜ୍ଞା ବି ବହୁତ ଦିନ ଶିଖଉଛନ୍ତି ପିଲାମାନଙ୍କୁ, ଖେଳୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଖେଳ ଶିଖଉଛନ୍ତି ମଧ୍ୟ। ପଦ୍ମିନୀ ଗୁରୁମା ହେବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରୁଛନ୍ତି? ମୁଁ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବେ ଚାହୁଁଛି ଯେ ପିଲାମାନେ ଯେମିତି ତାଙ୍କୁ ମୋର ଯାହା ବି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ହେଇଛି ସେଇଟା ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଦେଇପାରିବି। କାରଣ 20 ଇୟର୍ସ ଅଫ୍ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସଟା ଏମିତି କିଛି ଛୋଟ କଥା ନୁହଁ, ମୋର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସରୁ ଯଦି କିଛି ସେମାନେ ଶିଖିକି ସେମିତି ଗୋଲ୍ସ ରଖିବେ ଆଉ ତାଙ୍କର ମାନେ ଆଚିଭ୍ କରିବେ, ତାହେଲେ ମୁଁ ବହୁତ ଖୁସି ହେବି। ଆଉ ମୁଁ ସବୁବେଳେ ବାବାଙ୍କଠୁ ଇନ୍ସପାୟାର ହୁଏ, ତ ବାବା ଯେହେତୁ ଆମ ପ୍ରଫେସର ଥିଲେ ତ ସେଇଟା ବି ମୁଁ ଭାବେ ଯେ ମୁଁ ବି ଗୋଟେ ପ୍ରଫେସର ହେବି, ଟିଚର ହେବି। କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଥରେ ଦୁଇ ଥର ଟ୍ରାଏ କଲି ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଶିଖେଇବା ପାଇଁ, ବଟ୍ ଯେହେତୁ ମୁଁ ଷ୍ଟିଲ୍ ଗୋଟେ ବହୁତ ଆକ୍ଟିଭ୍ ପ୍ଲେୟର, ଆଉ ମୋତେ ଲାଗେ ଯେ ସେ ପିଲାକୁ ଯଦି 100% ଫୋକସ୍ ଦେଇପାରିବିନି ଏବେ ତାହେଲେ ମୁଁ ଜଷ୍ଟିସ୍ କରୁନି, ତ ସେଇଟା ବେଳେବେଳେ ଆସିଯାଏ। କିନ୍ତୁ ସେଥିପାଇଁ ଏବେ ମୁଁ ମାନେ ମୋ ପାଖରେ ଯେତିକି ସମ୍ଭବ, ଯେତିକି ଯିଏ ମୋତେ ତାଙ୍କର ପଚାରିଲେ ଯାହା ବି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହଉ, ଡାଉଟ୍ ହଉ କି ମୋର ଲାଇଫ୍ର ଯେଉଁ ବି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ବିଷୟରେ, ମୁଁ ଯେତେ ଅନେଷ୍ଟଲି କହିପାରିବି ସେମାନଙ୍କୁ ମୁଁ କହେ, ତାକି ସେମାନେ ଯେମିତି ନିଜେ ନିଜେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରନ୍ତୁ। ମୁଁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ତ କୋଚିଂ ଦେଇପାରିବିନି, ସ୍ୱୟଂସ୍ କି ଦେବାଶିଷ ହଉ କି ସତ୍ୟପ୍ରଜ୍ଞା ଭାଇ ହୁଅନ୍ତୁ, ସେମାନେ ବହୁତ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଅଛି, ଆଉ ଟିଚିଂ କରିବାଟା ବି ଗୋଟେ ଆହୁରି ପେସେନ୍ସ ଦରକାର, ଆଉ ଗୋଟେ ସେଇ ମାଇଣ୍ଡ ଦରକାର ଯେଉଁଟାକି କରେଣ୍ଟଲି ମୋର ଡେଭଲପ୍ ହେଇନି। ମୁଁ ଚେଷ୍ଟା କଲି, ବଟ୍ ମୁଁ ତଥାପି ଯେତେ ପାରେ ସମ୍ଭବ ମୋର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସକୁ ସେୟାର କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରେ, ତାକି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଯେମିତି ପିଲାମାନେ ଆଟଲିଷ୍ଟ ଜାଣନ୍ତୁ ଯେ ଏମିତି ବି ହେଇପାରିବ ଗୋଟେ ୱିମେନ୍ ପ୍ଲେୟାର କି ଗୋଟେ ୟଙ୍ଗ ଗର୍ଲ ଯିଏ ବି ଚେସ୍ ଖେଳୁଛି, ସେମିତି ଗୋଟେ ବଡ଼ ଗୋଲ୍ ନେଇକି ଚେସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବ। ପଦ୍ମିନୀ, ଆପଣଙ୍କ ସମସାମୟିକ ବହୁତ ଜଣ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରଫେସନରେ ଗଲେଣି,
किरण मनीषा मध्य नुआ इनिंग्स आरंभ कर सारी पद्मिनी नुआ इनिंग्स चेस बाद परवर्त इनिंग्स पारिवारिक इनिंग्स कौन टार्गेट से दिगरे बहार कथा जब कह स्टार पचारे जेहतु किरण मनीषा आप समसामयिक से बाहि सारी पद्मिनी बाहर कथा कुछ पचारे कौन उत्तर डेफिनेटली जिते हबार थी हम आई थिंक सबु जिनसर गोटे टाइम अच्छी तो मुझे भावुची जिते हम निश्चिंत भाव मोर चेस को भी से सपोर्ट कर आम देखा के बाटर हम आस बाटर कहीं पचारि प्रमोद भगत जे कि पारा बैडमिंटन खूब सफल से मध्य टोकियो पारा ओलंपिक्स रे स्वर्ण पदक जीति जिते आम पचारू जे आपण बाहूना कहीं जल्दी से कहते ना मुझे पारा ओलंपिक्स स्वर्ण जीतला बाहबी से जीतिक आसला पचारे कहे ना पेरिस पारा ओलंपिक्स स्वर्ण जीतला बाहबी एटा मो परवर्त टार्गेट एमती किसी टार्गेट बाहर सहित जड़ित ना तो आपंकर टार्गेट मैंने मोपाई पर्सनाली बहुत प्लेयर्स वर्क कै आए बहुत बड़ एथलीट आमर अलरेडी ओलंपिक्स से मेडल आम गोल्ड आनी प्रमोद भगत तो से भावुची जे मैंने पूरा एमती बहुत स्ट्रिक्ट रहा मे बी हम न हम अल्दो मुझे चेषा कर हम तो जदि गोटे जिनस मो गोल को सपोर्ट कर हेल्प कर से गोल्टा अचिव कर जदि ओलंपिक्स पाइबारे मते बाहाबाटा हेल्प करिवो ताहले ही हेबी नहले नाही तो सेमिते गोल रहिची जदि जेहेतु चेस रे मो कैरियर एते लाइफ माने डेडिकेट करिची टाइम आहुरी गोल सेका अच्छी तो निश्चिंत भावे मु चाहिबी जे से गोल छोडा जेमते मु अचीव करि परिबी तो ताको जोडा भी सपोर्ट करिवो सेटा माने मु करिबी बट अदरवाइज मेन रहिची तो चेस चेस दुनिया मनर मनीष को खोजती आम स्टार पद्मिनी एवं गोल रही ग्रैंडमास्टर एवं भारतीय दल पक्ष खेलिकी चेस ओलंपियाड रे स्वर्ण पदक हासिल एशियन गेम्स दल रे परवर्ती पर्यायर देश पक्षर सामिल होबार एकाधिक रही टार्गेट ता भितरे परिवार आरंभ करिवार मध्य सामान्य क्षीण सूचना मध्य कथाबार्तार देइछन्ती पद्मिनी आशा करूछी आगामी दिन जेमती आपण संघर्ष करके सफलतार शिखर आड़ को मुहाइछन्ती बाकी मध्य जहाँ सब रही आपणकर आशा ता महाप्रभु जगन्नाथ पूर्ण करंतु एवं जीवन रे आपण सफल मनीष होंतु सफल परिवार आपणकर आरंभ हो पद्मिनी आपण समय दे मो सहित कथा आसथिवारु मोर विशेष कार्यक्रम आपणको धन्यवाद जणुछि दर्शक बंधु स्पोर्ट्स टॉक विथ संबित रे अध्याय कोइ रखुछि पुनी देखा आसंत सप्ताह आउ जणे खेला थे मोर अतिथि है कि से पर्यंत नमस्कार नमस्कार।